وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا انتهائي قابل قدر لائق التكريم سامعين وسامعات الله عز وجل ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک باپ اور ایک ماں سے پیدا کیا ہے, آدم علیہ الصلاۃ والسلام اور حوا علیہ الصلاۃ والسلام. اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت کے ساتھ ان دونوں کو الگ الگ ذمہ داریاں تفویض کی ہیں. ذمہ داریوں کو تفویض کرنے کے ساتھ یہ بات بڑی وضاحت کے ساتھ سمجھا دی ہے کہ نیک عمل مت کرے تو تب بھی اللہ کا محبوب, اور نیک عمل اگر عورت کرے تو اس کا مقام بھی وہی ہوگا جو مرد کا مقام ہوگا. اس لیے آج کی اس مجلس میں بنیادی طور پہ ہم چار باتیں اپنی گفتگو کا محور بنائیں گے کہ عورت اسلام سے پہلے اس کی کیا حالت تھی اور کس قدر اسلام نے عورت کو عزت سے نوازا ہے, کن کن اعزازات سے اللہ تعالیٰ نے عورت کو نواز رکھا, کن کن زاویوں میں عورت کو عزتوں سے نوازا ہے, اور ایک عورت کی اتنی عظمتیں پا لینے کے بعد ذمہ داری کیا ہوتی ہے. ایک وہ وقت بھی تھا جب کسی کے گھر میں بیٹی پیدا ہوتی تو وہ اپنا چہرہ چھپائے پھرتا, لوگوں سے بھی چھپتا کہ میں یہ عار کیسے سہ سکوں گا, اور اس وقت تک اسے چین ہی نہ آتا جب تک ان ظالم ہاتھوں سے اس پھول کو مٹی کے نیچے دبا نہ دیتا اور زندہ درگور نہ کر دیتا. ایک وہ وقت تھا, اغریق کہا کرتے تھے کہ عورت کی تو کوئی بھی قیمت نہیں, شجاوت مسمومہ, یہ ایک زہر آلود درخت ہے جس کو کاٹنا ضروری ہے, اس لیے وہ عورتوں کو قتل کرنا ہی پسند کرتے تھے. ایک وہ بھی وقت تھا, رومی کہا کرتے تھے لیس لہا روح, اس کی تو روح ہی نہیں,
और रूमी किस तरह जुल्म का निशाना बनाते, अयुसफ अलैह ज़ैतुल हार, या तो तपता तेल जो है गर्म तेल इसके सर पे बहा देते और तेल में तेल बन जाती। وَتُسْحَبُ بِالْخُيُولِ, और जो इस बात पे राजी न होता रस्सियां उसके पांव पे बांध के घोड़े के साथ बांध के घोड़ा दौड़ा दिया जाता। ये रूमियों के यहाँ एक औरत की दास्तान थी। चीन की बारी आई तो उन्होंने भी इसी बात को ही नकल करना पसंद किया। नतीजतन एक नहीं सैकड़ों औरतों को शादी के बाद जिंदा दफन करने की आदत उनमें आ गई। जो ही शादी होती चंद दिन के बाद उसे जिंदा ही किसी गड्ढे में गिरा के उसे दफना दिया गया। हिंदुओं की तरफ अगर गौर करें वो कहा करते थे कि औरत इस लायक ही नहीं कि इसको इज्जत दी जाए, बल्कि अगर इसका खामिन फौत हो जाए तो इसको भी साथ जला देना चाहिए, उतनी जहन्नम बुरी नहीं। والسم والأفاعي اتنا زہریلا سانپ برا نہیں اور اتنی کوئی چیز دنیا کی بری نہیں جتنی عورت ہے۔ یہ ہندوؤں کے عقائد میں چیزیں شامل تھیں۔ یہودیوں کی طرف دیکھیں تو ان کی کتابیں یہ لکھتی ہیں کہ یہ ملعون چیز ہے، اس کی وجہ سے نعوذ باللہ من ذالک جنت سے نکالے گئے، بلکہ وہ کہا کرتے تھے والنجس، یہ نجس اور پلید چیز ہے۔ نتیجتاً عورت کے ساتھ وہ نفرت تھی کہ انہیں بیچ دیا جاتا، سلعتن تباع و تشتا، جس طرح بھیڑ بکریاں اور ساز و سامان بازاروں میں بکتا ہے ان کے ہاں بھی عورتیں اسی طرح بیچی جاتی۔ عیسائیوں کی طرف دیکھیں تو 586 جب فرانس نے ایک معتبر ایک بہت بڑی کانفرنس کی تو وہاں صرف ڈیبیٹ اس بات پہ ہوئی کہ عورت کیا انسان بھی ہے کہ نہیں، اس کے اندر روح بھی ہے کہ نہیں، کیا اس کے اندر اگر روح ہے تو کسی انسان کی ہے یا روح جو ہے وہ حیوان کی ہے۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ جن نکات پہ یہ ڈیبیٹ ہوئی وہ نکات کیسے ہیں اور کنہوں نے پیش کی۔ نتیجتاً اسلام نے یہ سارے کے سارے سلسلے ایک طرف کرتے ہوئے ایسی عظمت عطا کی عورت کو کہ قیامت کی دیواروں تک عورت کی عظمت کے ان منٹ نقوش کو کوئی مٹا نہیں سکتا، بلکہ اسلام آنے سے کچھ دیر پہلے تک عورت کی حالت اتنی بری تھی، باپ فوت ہو جاتا بیٹا سر پہ چادر رکھتا اور بیوی بنا لیتا، اس ماں کو بیوی بنا لیتا، دس دس لوگ ایک ہی عورت کو اپنی بیوی بنا لیتے اور ولادت پہ قرعہ اندازی ہوتی، جس کے نام پہ قرآن نکلتا اس کی طرف اس اولاد کی نسبت کی جاتی۔
आप ये सोच के भी परेशान हो जाएंगे कि ऐसे बदबख्त इंसान भी लोग मौजूद थे कि वो अपनी बीवी को खुद किसी पहलवान के घर छोड़ के आ जाते और कहते इस्तग़िरी मिन्हु, उस वक्त तक तुमने यहाँ ही रहना है जब तक तुम उम्मीद से ना हो जाओ क्योंकि मुझे पहलवान बेटा चाहिए। भला इससे बड़ी भी हैवानगी दुनिया में मौजूद होगी कि बैठे बैठे अपनी बीवियां चेंज कर लेते कि तुम मेरी बीवी ले जाओ और मैं तुम्हारी बीवी को ले जाता हूँ। इस हैवानगी का रवाज भी इस्लाम से पहले मौजूद। एक ही वक्त में औरतें अपने मकान की छत पे झंडा लगाया होता और खुली इजाजत होती कि जो मर्जी उसके पास आए, लोग इसमें भी आयब नहीं समझते थे। इस्लाम ने इन तमाम चीजों को हराम करार दिया और अल्लाह जलाल ने औरत को वो इज्जत अता की जो दुनिया का ना कोई दीन दे सकता है ना कोई निज़ाम दे सकता है। अल्लाह ताला ने सबसे पहले इंसानियत में बराबरी का फरमान जारी कर दिया। अगर औरत को बुरा समझते हो तो मर्द भी बुरा होगा, अगर मर्द अच्छा है तो औरतें भी अच्छी हैं, इंसानियत में दोनों ही बराबर हैं। इसलिए फरमाया इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा, तुम्हें सिर्फ मर्द से नहीं पैदा किया, एक मर्द और एक औरत से तुम्हें पैदा किया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसूलियत में भी बराबरी पेश कर दी। फरमाया व रजुलु राइन अला अहलि बैती وَهُوَ مَسْئُولٌ عَنْ رَعِيَتِ، مرد اپنے گھر والوں کا ذمہ دار ہے اور اسے اس ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے۔ وَالْمَرْأَةُ رَاعِيَةٌ عَلَىٰ أَهْلِ بَيْتِ زَوْجِهَا وَوَلَدِهِ وَهِيَ مَسْئُولَةٌ عَنْهُمْ، اور عورت اپنے خامد کے گھر اور اس کی اولاد کی ذمہ دار ہے اور قیامت کے دن اس سے بھی اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے۔ اسلام نے عورت کی عظمت کو بڑھاتے ہوئے ایمان میں بھی برابری پیش کر دی۔ من عمل صالحا من ذکر او انثى، کوئی مرد نیک کام کرے یا عورت نیک کام کرے، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم دونوں کو ہی پاکیزہ زندگی عطا کریں، اکیلے مرد کو نہیں عورت کو۔ اللہ تعالیٰ نے مزید عظمت دی، تذکرے میں بھی برابری پیش کر دی۔ اِنَّ الْمُسْلِمِينَ وَالْمُسْلِمَاتِ وَالْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والخاشعين والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات، جہاں مسلمان مردوں کا تذکرہ کیا عورتوں کا بھی تذکرہ کر دیا، مومن مردوں کا تذکرہ آیا تو عورتوں کا بھی تذکرہ آ گیا، قنوت کرنے والے مردوں کا تذکرہ آیا تو عورتوں کا بھی تذکرہ کر دیا، سچ بولنے والے مرد ہیں تو عورتیں بھی سچی ہوتی ہیں، صبر کرنے والے مرد ہیں تو عورتیں بھی صبر کرنے والی ہیں، خشوع اختیار کرنے والے مرد ہیں تو عورتیں بھی خاشعات ہوتی ہیں، اگر صدقہ کرنے والے مرد ہیں تو عورتیں بھی تو صدقہ کرتی ہیں۔ اللہ نے عورت کی عظمت کو بلند کرتے ہوئے اس کا بھی تذکرہ جو ہے مرد کی طرح قرآن میں کر۔
अल्लाह ने फिर खिलकत में बराबरी का तस्करा किया, या अय्युह الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها। दोनों का तस्करा कर दिया। खिलकत में अल्लाह ताला ने आदम को पैदा किया तो हव्वा अलैहा तो औरतों का भी तकद्दस है, इस एतबार से माएँ तुम पर हराम हैं कि तुम उनसे शादी करो, बेटियों से, बहनों से, अपनी फुफो और खाला से और अपनी भतीजी और भांजी से। ये तमाम मुअज्ज़ज़ रिश्ते जो हैं, ये 14 रिश्ते, 7 निस्बी और 7 जो हैं रवाई रिश्ते, इनको क़ुरान और हदीस ने हराम करार दे दिया कि ये इज्जत वाले रिश्ते हैं, इनसे तुम निकाह नहीं कर सकते। किसी कौम की बुलंदी तालीम के बगैर मुमकिन नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्दों के साथ साथ औरतों की तालीम का बंदोबस्त किया। सहाबिया कहती हैं, जब हमने ये गुजारिश की, ग़लबना अलैका अर्रिजाल, मर्द तो ग़ालिब आ गए, अल्लाह के रसूल अक्सर आपकी बातें सुनते हैं तो हमारा भी दिल चाहता है कि हम दीन सीखें, समझें, इख्तियार करें। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टाइम दिया और बाकायदा उनकी तालीम का आगाज किया। फ़वअज़हुन्ना वअमरहुन्ना, वाज भी की और उन्हें अहकामात भी सुनाए और फरमाया, 3 बच्चे किसी के फौत हो जाएं, वो सब्र करे औरत, तो क़यामत के दिन जहन्नम के सामने ये बच्चे दीवार बन जाएंगे। एक बोल के कहती है अल्लाह के रसूल, अगर 2 बच्चे फौत हों तो? फिर फरमाया, फिर भी ढाल बन जाएंगे। एक दूर से बोली कि अवा वाहिदा, अगर एक ही बच्चे पे सब्र भी करे, फरमाया उसके लिए भी जहन्नम के सामने ये ढाल बन जाए। अल्लाह ताला ने मजीद इसकी हिफाजत करने के लिए विरासत के इस्तेहकाकी उसूल पेश कर दिए कि मर्द विरासत देगा तो औरत भी विरासत देगी। इस्लाम से पहले लोग कहते थे विरासत का हकदार वो है जो तलवार उठाता है, जो जंग करता है। औरत चूँकि तलवार नहीं उठाती, जंग नहीं करती, इसे महरूम किया जाए। इस्लाम ने अर्रिजालु للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون। ये आयत उतार के बताया, मर्द अगर विरासत देगा तो औरत भी विरासत देगी। अल्लाह ताला ने औरत को मजीद अजमत दी कि अगर वालिदैन अपने बच्चों को गिफ्ट करना चाहते हैं तो बच्चे और बच्चियां बराबर हैं, अकेले बेटे को गिफ्ट ना दे, वगरना ये जुल्म होगा। नतीजतन नौमान बिन बशीर, जिनकी बहन उबैया थी, बशीर अपने बेटे नौमान को एक ज़मीन का टुकड़ा तोहफे में देना चाहते थे। बीवी ने कहा, जब तक अल्लाह के रसूल गवाह नहीं बनेंगे मैं ये काम नहीं होने दूंगी। अल्लाह के रसूल के पास दोनों मियां बीवी पहुंचे, फरमाया ये बताओ कि तोहफा किसी और को भी दिया है? औलाद में से 2 ही बहन भाई थे, नौमान और उबैया। कहा, इसकी बहन को भी तोहफा दिया? कहा नहीं। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मैं जुल्म पर गवाह नहीं बन सकता, या उसको भी दो या इससे भी वापस ले लो। और सहाबी ने बेटे से भी वापस ले लिया। वो जुल्म की चक्की में पिसने वाली औरत जो हर हक से महरूम की जाती थी, इस्लाम ने उसे तोहफे में भी बराबर कर। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान नाजिल हुआ और उस हसास मसले को भी पेश कर दिया, मर्द कत्ल होता तो पूरे पूरे खानदान उठ खड़े होते, औरत कत्ल होती तो कहते जान छूटी है, कोई मसला नहीं,
अल्लाह ने कुरान उतार दिया, फरमाया من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسه بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. जो किसी एक जान को बचाता है वो मर्द हो या औरत, उसने पूरी इंसानियत को बचा लिया, और जो एक जान को मारता है उसने पूरी इंसानियत की जान पे जुल्म किया और उसमें खौफ व हरास और कलक और इज़्तिराब पैदा किया। ये मर्द और औरत दोनों की जान की कीमत पेश कर। अल्लाह ताला ने मजीद उसको इज्जत दी, उसे मुअत्तल नहीं बनाया कि ये कुछ कर ही नहीं सकती, बल्कि फरमाया वल मुमिनून वल मुमिनात बअदुहुम औलिया बअद। मोमिन मर्द जिस तरह आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं, मोमिना औरतें भी आपस में अपनी बहनों के साथ इनके मजबूत मोहब्बत होती है और साथ जिम्मेदारियां तकसीम करती हैं। यकमरून बिल मारूफ, मर्द अगर नेकी का हुक्म करेंगी तो औरतें भी करेंगी। यनहून अनिल मुनकर, अगर मर्द बुराई से मना करेंगे मर्दों को तो औरतें भी बुराई से मना करेंगी औरतों। यकीमुस्सला, मर्द नमाज पढ़ेंगी तो औरतें भी नमाज पढ़ेंगी। वयुतुज़्ज़का, और अगर मर्द ज़कात देंगे तो औरतें भी ज़कात देंगी। वयुतीउना अल्लाह व रसूलह, अल्लाह उसके रसूल का शर्फ अगर मर्द लेंगे तो ये शर्फ औरतें भी ले सकती हैं। अल्लाह ने यहाँ भी बराबरी कर दी। वो औरत जिसको मुसीबत और खबीस जुर्सूमा कहा जाता था, उसके बारे में ये आयत उतार के उन काफिरों और जालिमों के मुंह पे एक ऐसा थपेड़ा लगाया अल्लाह ताला ने, फरमाया वमिन आयतिही अन खलक लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनू इलैहा। ये इंसानियत के सुकून का मस्तर है जिसके साथ तुम नफरत करते हो। औरत के साथ नफरत करने वालों, तुम्हारी वालिदा भी तो कोई औरत थी, तुम कैसे दुनिया में आ गए अगर तुम औरत से नफरत करते हो? तुम्हारी माँ भी तो आखिर औरत ही थी। अल्लाह ताला ने मजीद इसको इज्जत दी, फरमाया वइन खिफ्तुम अल्ला तअदिलू, इजाजत तो है कि चार शादियां की जा सकती हैं, लेकिन कब? अदल करो, इंसाफ करो। तुम्हारे पास आली और जिस्मानी ताकत हो, सन्नत समझ के काम करो, लेकिन अगर अदल व इंसाफ नहीं कर सकते तो जुल्म का रास्ता बंद है। फिर तुम्हारे लिए ये जायज़ नहीं कि तुम जुर्रत करो, कदम उठाओ और जुल्म के रास्ते खोलो और लोगों की इज्जतों को पामाल करो। अल्लाह ज़ुल्जलाल ने फिर उसूल व कवायद बयान किए कि ये नहीं है कि कोई शख्स कुछ भी कह के कहे कि मैं ये कर सकता हूँ, उसको उसूल और ज़वाबित का पाबंद बना दिया। औरत की कल्बी नज़ाकतों का भी अल्लाह ने फिर ख्याल किया। साबित बिन कैस बिन शम्मास बूढ़े हो गए और एक दिन बीवी को कह बैठे, अंजी का वहरी उम्मी, तुम मेरी माँ जैसी हो। ज़िहार कर लिया। ज़िहार का मतलब होता है कि बीवी को माँ कह देना कि तुम मेरी माँ जैसी हो। खौला बिन्त हकीम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वहां से चली अल्लाह के रसूल के पास आ गई। सईदा आयशा फरमाती है मैं सामने बैठी थी,
तो सहाबिया क्या कहती हैं, अकला माली, माल भी मेरा इसने खा लिया, वो अपना शबाबी, मेरी जवानी भी इसने गुजार दी, वो नसरतु लहु बतनी, मुझे बच्चे भी अल्लाह ने दिए, हत्ता इदा कबरत सिन्नी वनकता वलदी, अब मैं बूढ़ी हो गई हूँ और बच्चे भी अपने अपने घरों में जा चुके हैं, ज़ाहरा मिन्नी, अब मुझसे इसने ज़िहार कर लिया, अल्लाहुम्मा इन्नी अश्कु इलैक, अल्लाह मैं तुझे ही शिकायत करती हूँ। सैयदा आयशा फरमाती हैं कि मैंने तो ये बातें नहीं सुनी, कद समी अल्लाह, अल्लाह ने सुन ली और फौरन ये रुकू उतार दी। कल्बी नजाकतों का ख्याल, अल्लाह ताला ने इसकी अजमत को चार चांद और लगा दिए, अगरचे आज के फिक्री गुमाश्ते इस पर भी बातें करते हैं। तख्लीकी नजाकतों का ख्याल किया, कहा कि मर्द पर तो जुमा फर्ज है, औरत पर जुमा फर्ज नहीं होगा, क्योंकि इसने बहुत सारे काम घर करने, जमात बा जमात नमाज पढ़ना ये मर्द पर तो फर्ज है, औरत पर फर्ज नहीं है। इहराम की पाबंदियाँ मर्द पर हैं कि वो चादरें पहनेगा, औरत पे कोई पाबंदी नहीं रखी। जिहाद मर्द पे है, औरत पे ये फर्ज नहीं है। इसी तरह नमाज मर्द जो है वो सारा साल पढ़ता है, लेकिन कुछ अय्याम के लिए औरतों के लिए इजाज़त दे दी गई। रोज़े मर्द तो रखेंगे, लेकिन ऐसी कैफियत आ जाती है जो उसके लिए बहुत तकलीफ दे होती है, तो ऐसी कैफियत में उसकी तख्लीकी नजाकतों का ख्याल करते हुए नमाज की भी छुट्टी दे दी, रोज़े की भी छुट्टी दे दी, अगरचे रोज़े की कज़ाई बाद में देनी पड़ती। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कदर गुस्से में आके ये बात बताई, तो जंग होती है तो औरतों को भी कत्ल करते हो, काफिर भी हो, ला तक्तलु सबीयन वला नौआ, ना बच्चों को कत्ल करना, ना औरतों को कत्ल करना, नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन कत्ल निसाई वस्सबियान, ठीक है तुम्हारे दुश्मन हैं, कातिल हैं, काफिर हैं, लेकिन औरतों को कत्ल ना करना और बच्चों को कत्ल ना करना और बूढ़ों को भी कत्ल ना करना, जो हथियार रख दे उसको भी कत्ल ना करना। इतना खूबसूरत इस्लाम, अल्लाह ताला ने उसके तशख्खुस और इज्जत की भी हिफाजत का कानून जारी कर दिया। ये नहीं है कि मर्द को कोई गाली दे तो मर्द जो है उसकी टांगें तोड़ दे, अगर उसको इजाजत नहीं। किसी शख्स ने अगर किसी औरत की इज्जत पे जुबान खोली, जब तक चार गवाह ना होए, वगरना सब के सामने उसे 80 कोड़े लगाए जाएंगे कि उसको जुर्रत कैसे हुई किसी पाक दामन औरत के बारे में जुबान खोलने से। والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة, चार गवाह नहीं ला सके, अगर भी तोहमत इल्ज़ाम किसी पाक दामन औरत पे लगा दे तो उसे 80 कोड़े लगाओ। सिर्फ 80 कोड़े न लगाओ, ये फासिक आदमी है जिसने जुबान खोली, आइंदा से इसकी गवाही कबूल ही नहीं की जाएगी, इसकी कोई गवाही कंसीडर नहीं होगी जब तक ये तौबा नहीं करे। अल्लाह ताला ने साथ ये भी फरमा दिया, लुइनो फि दुनिया वल आखिरा, पाक दामन औरतों पे जुबान खोलेंगे, हर्फ जनी करेंगे ना, ये दुनिया में भी अल्लाह की फटकार और लानत और धुतकार है इन पर, और आखिरत में भी इन पर फटकार और धुतकार है। ये समझते हैं कि ये सिर्फ इज्जत मर्द की है, औरत के बारे में भी अगर इन्होंने ऐसा किया तो दुनिया और आखिरत दोनों जहानों में ही ये मलऊन और लानती बन जाए। अल्लाह ताला ने मजीद इज्जत देते हुए क्या फरमाया, मर्द अगर मशवरा देता है तो उसकी कदर है, तो औरत के मशवरे की भी कदर है। अल्लाह ने बड़ी बड़ी दाना औरतें पैदा की हैं, अक्लमंद औरतें पैदा की हैं,
अल्लाह के रसूल ने सैयदा खदीजा के मशवरा माना तो वर्का बिन नौफल के पास गए और जाके पूछा वर्का बिन नौफल से। वर्का बिन नौफल ने जो बातें बताई कि सैयदा खदीजा ही लेके गई थी जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने सहाबा को हुक्म दिया कि रोजा इफ्तार कर लो, तो सहाबा ने कहा हमारे पास अल्लाह ने ताकत दी है, हम रोजे की हालत में जंग करेंगे। तो अल्लाह के रसूल परेशान हुए कि रोजा पास सहाबा ने नहीं छोड़ा। सईदा उम्मे सलमा ही थी जिन्होंने मशवरा दिया कि ये ले प्याला दूध का, सबसे पहले आप अपने मुंह मुबारक के साथ लगाइए, तभी सहाबा भी रोजा छोड़ देंगे, वो तो आपको देख रहे हैं। जैसे ही पहला घोंट अल्लाह के रसूल ने लिया, सहाबा ने भी रोजा छोड़ दिया। मशवरे की कदरों कीमत बताई है। ये वो दकिया नुसी लोग हैं जो कहते हैं औरत के मशवरे की जरूरत नहीं है, शाविरोहन व खालिफोहन, मशवरा कर लिया करो लेकिन इनकी मुखालिफत किया करो, तो जाहिल लोगों का रवैया और तरीका है। अल्लाह के रसूल ने भी मशवरा लिया भी है, माना भी है और सहाबा ने उसके मुताबिक अमल किया। अल्लाह ताला ने फिर मजीद इसको और इज्जत दी। आप हैरान होंगे, सबसे पहले अल्लाह के रसूल पर ईमान लाया तो कौन? सैयदा खदीजा औरत। सबसे पहला माल इस्लाम की बुलंदी के लिए खर्च हुआ तो किसका? औरत का, वो सैयदा खदीजा। सबसे पहले इस्लाम में शहीद जो हुआ वो कौन था? औरत थी, सुमैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, वो भी औरत थी। सबसे पहले जो मस्जिद का मिंबर बनाया गया तो किसके पैसे से, किसने बनवाया? वो औरत ने बनाया, फुकैहा अल अंसारिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। जब अल्लाह के रसूल को सैयदना उमर ने ये बात कही कि आप अल्लाह के पैगंबर हैं, आप जमीन पे बैठ के लोगों को दीन सिखाते हैं, डेलीगेशन आते हैं, वफद आते हैं, उनको तो नहीं पता कि पैगंबर कौन है, आप मिंबर पे बैठा करें। इतनी बात हुई, अल्लाह के रसूल ने फरमाया जी ऐसा कर लेते हैं, अल्लाह के रसूल का हुक्म हुआ। तो एक सहाबिया कहती हैं सरताज रसूल की आजमत मुझे चाहिए। फुकैहा अंसारिया ने अपने गुलाम मैमून को बुलाया, वो नज्जारी था, कारपेंटर था, जाओ की लकड़ी से जिसको आज हम दियार के नाम से याद करते हैं, तीन सीढ़ियों पर मुश्तमिल जो मिंबर बनाया गया ये सबसे पहले औरत ने बनाया। बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम पर जब ये हुक्म आया और आपने हुक्म दिया अजान का और नमाज के लिए लोगों को इकट्ठा करने का, तो सबसे पहली अजान अंसारिया सहाबिया के सबसे ऊंचा घर था उसकी छत पे खड़े होके अजान के लिए, वो भी एक औरत का घर था, अंसारिया सहाबिया का घर था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने ये सारे एजाजात जो हैं वो सहाबा को कुरान की सूरत में और हदीस की सूरत में भी पेश किए। फिर इस्लाम ने इससे बड़ी बात कि औरत की मुख्तलिफ जावियों से अज़मतों को पेश किया, या तो ये माँ होगी, या ये बीवी होगी, या ये बहन होगी, या ये बेटी होगी, इसकी अज़मत क्या है। बहसियत वालिदा इस्लाम ने एक औरत की अजमत को कैसे बयान किया है। एक शख्स ने कत्ल किया और सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास का ये मौकिफ था रज़ियल्लाहु अन्हु, कातिल की तौबा नहीं है जब तक मक्तूल माफ नहीं कर दे। एक आके कहता है मैं गुनाह कर बैठा हूँ, माफ कैसे हो सकते? कहा वालिदा है, वालिदा तो नहीं, कहा खाला है, खाला है, कहा उसकी खिदमत करो शायद तेरा गुनाह हो। सहाबी सही बुखारी सही मुस्लिम की रिवायत है, आगे सवाल करते हैं मन अहक्कु नासि बिहुस्नि सहाबती, दुनिया में सबसे ज्यादा बेहुस्ने सलूक का हकदार कौन है? तो आपने तीन मरतबा जो लफ्ज बोले उम्मक उम्मक उम्मक, दुनिया जहां में सबसे ज्यादा अगर कोई हक रखता
نیکی، تیری خدمت، تیرے احسان کا، وہ تیری عبادتیں کیا. یہ صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ان جاہلوں کے منہ پہ ایسا ایک ریپٹا ہے شریعت کا کہ جو کہتے ہیں کہ شریعت نے عورت کو حق نہیں دیا. شریعت نے عورت کے تین حق پیش کیے ہیں، مرد کا ایک حق، چوتھی مرتبہ کہا کہ باپ کا حق ہے. تین مرتبے عورت کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں جنت میں گیا، وہاں قرآن کی آواز آ رہی ہے. میں نے کہا جنت اور قرآن کی آواز، یہ کون ہے؟ جواب ملا یہ حارثہ بن نعمان زمین پہ بیٹھا ہوا ہے. وَكَانَ أَبَرَّ النَّاسِ بِأُمِّي، دنیا میں سب سے زیادہ ماں کی خدمت کرنے والا یہ شخص ہے. پڑھتا قرآن زمین پہ ہے، اس کی آواز کی فریکوینسی اتنی بڑھا دی گئی ہے کہ آواز اس کی ڈائریکٹ جنت میں جائے. پھر سنیے، بڑے بڑے ساؤنڈ سسٹم آپ نے دیکھے ہوں گے، زمین سے آسمان کا خلا 500 سال کا ہے، پھر آسمان کی تھکنس 500 سال کی ہے، اسی طرح سارے آسمان ہیں. اور راوی کہتے ہیں کہ پھر ساتوں آسمانوں کے اوپر سمندر ہے جس کی جو گہرائی ہے وہ بھی 500 سال کی ہے. اللہ کی جنت میں آواز پہنچ رہی ہے کس کی؟ جو ماں کی خدمت کرتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں، یمن میں ایک شخص ہے، اس کا نام ہے اویس، اس کو اویس کرنی کے نام سے یاد کرتے ہیں. غیر کان لا یدعو بیمن غیر ام اللہ، وہ یمن سے اس لیے مجھے ملنے نہیں آیا کہ اس کی ماں ہے اور ماں کی خدمت پہ لگا ہے. جب وہ آئے تو اس سے دعا کروانا اللہ قبول کرے. اللہ کے رسول کو ملنے نہیں آئے ماں کی خدمت کی وجہ سے، اس لیے ان کو حکمن سے آبی کہتے ہیں. اور آپ حیران اور ششدر رہ جائیں گے کہ عمر جب بھی کوئی قافلہ یمن سے آتا کہتے ہیں افیکم اویس، کہ ابھی آپ کے اندر اویس تو نہیں آئے. اور واقعی جب وہ آئے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی ان سے دعا کروائی. یہ ماں کی خدمت کی وجہ سے یہ اعزاز ملا ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا دعا کیجیے کروائیے گا، اللہ اسے قبول. اللہ کے رسول نے اس لیے فرمایا ان اللہ حرم علیکم عقوق الامہات، اللہ نے حرام قرار دے دیا ہے کہ تم ماؤں کی نافرمانی کرو. اس قدر اللہ تعالی نے عظمت بیان کروا دی کہ آج قصے پڑھتے ہیں حیران رہ جاتے ہیں. لیکن کون؟ مومنوں کے لیے ساری عظمتیں ہیں. جو لوگ مادیت پرست ہوتے ہیں ان کے نزدیک آج بھی عورت کی کوئی حیثیت اور کوئی قیمت نہیں ہے. یہ قیمت ہے تو ایمان والوں اور اسلام والوں اور اللہ والوں کے ہاں ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ جب ان کی ماں نے کہا یا ابا ہریرہ، اے ابو ہریرہ، کہتے ہیں لبیک یا امہ، میں حاضر ہوں میری ماں. جلدی سے کہتے ہیں اوہ استغفر اللہ استغفر اللہ. پوچھا کیا ہوا؟ کہتے ہیں میری آواز میری ماں سے بلند ہو گئی تو مجھے ڈر لگا یہ گناہ کر بیٹھا، تو میں نے فوراً توبہ کی ہے اور جا کے دو غلام آزاد کر دیے کہ اللہ معاف کر دے. یہ اسلام ہے، یہ اس کی عظمتیں ہیں. اور جو عورت کو کھلونا سمجھتے ہیں، جو ظالم ظلم کرتے ہیں، وہ جو ہی بوڑھی ماں ہوتی ہے اس کو گھر سے نکال دیتے ہیں. جاہلوں کا رویہ ہے، جاہلیت میں ایسا ہوتا تھا، اسلام میں تو عورت کو عظمت سے نوازا تھا. آپ سوچ سکتے ہیں کہ حیوہ ابن شریح بہت بڑے عالم اور محدث بیٹھ کے حدیث پڑھا رہے ہیں، ماں بیمار تھی، گھر سے ماں چلی آ کے کہتی ہے یا حیوہ یا حیوہ، میری مرغیوں کو خوراک ڈالو، حالانکہ وہ خود بھی ڈال سکتی تھی. بیٹا کیا کہتا ہے اپنے شاگردوں سے، بیٹو ماں کی بات ماننا واجب ہے، تجھے پڑھانا یہ نفل ہے، تم رکو میں اپنی ماں کی بات پوری کر کے آتا ہوں، پھر میں آ کے آپ کو پڑھاؤں گا. یہ عظمت سمجھائی ہے تو اسلام نے سمجھا.
अहमद बिन सीरीन और मोहम्मद बिन सीरीन और हफ्सा बिन्त सीरीन, ये तीनों बहन भाई मुहद्दिस और कारी थे। अहमद बिन सीरीन हर वक्त जर्द रंग का जो कपड़ा मिलता वो खरीद लेते। किसी ने पूछा कि आपको क्या मसला हर वक्त जर्द रंग ही खरीदते हैं? कहते हैं असल बात पता क्या है, मेरी वालिदा को ये रंग बहुत पसंद है, तो मैं कहता हूँ किसी तरीके से मैं अपनी माँ को खुश कर रहा हूँ। क्यों? रिदा फी रिदा वालिदैन व सखत रब की सखत वालिदैन, जिसने अल्लाह को राजी करना है उसने चाहिए कि अपने वालिदैन को राजी कर ले, जिसने अपने रब को नाराज करना है उसको चाहिए कि अपने माँ बाप को नाराज करे। औरत की एक हैसियत माँ की है, तो साथ क्या फरमाया, जिहाद की इजाजत लेने वाले जन्नत के लिए जिहाद करना है ना। माँ बाप जिंदा है, माँ जिंदा है, कहा जी हाँ, मैं जाओ हसन मल जन्ना, अपनी माँ के कदम दबाओ और उसकी खिदमत करो, तुम्हें जन्नत वहां ही मिल जाए। ये आजमत इस्लाम ने औरत की दी। और अगर हैसियत बीवी की आई तो साथ ही अल्लाह के रसूल पर कुरान नाजिल हो गया, वो आशरुहुन्ना बिलमारूफ, इनसे अच्छे तरीके से मुआशरत करो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया में मुझे तीन चीजें बहुत पसंद है, अल्मरातुस्सालिहा नेक औरत, वत्तीब और खुशबू, वजुअलत कुर्रतु आइनी बिस्सलाह, और नमाज को अल्लाह ने मेरी आंखों की ठंडक बना दी है। इसलिए कहने वाले कहते हैं जिस घर में नेक औरत हो और उस घर में अच्छी सफाई और खुशबू का अहतमाम हो और सारे घर वाले नमाजी हो, दुनिया जहान में ऐसा घर मिसाली कोई है ही नहीं। तो तीनों चीजें अल्लाह के रसूल की पसंद की जमा होगी ना उस घर में, तो ये तो नबी पसंदीदा घर बन। अल्लाह के रसूल ने औरत अगर बीवी है तो उसके बारे में फरमाया कि अय्यो मा वजुले تزوج امرأة على ما قل من المهر او كسر وليس في نفسه ان يؤدي اليها حقها। जिस शख्स ने किसी औरत से निकाह किया, माल थोड़ा दिया या ज्यादा दिया, औरत को अगर उसने धोखा दिया, इसी तरह दुख देते मर गया, तो कयामत को लकियल्लाह वहुवा ज़ानी, अल्लाह उसे बदकार लोगों के सब में खड़ा करे। यानी इससे बड़ी बात क्या है कि अल्लाह के रसूल ने मेयार दे दिया, खैरुकुम खैरुकुम लिअहली वाना खैरु लिअहली, बेहतरीन तुम में वो है पूरी कायनात में जो अपनी बीवी के मामले में बेहतरीन है। और साथ ये फरमाया वाना खैरु लिअहली, मैं अपने बीवियों के मामले में बहुत बेहतरीन। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफर पे जाते तो कुरा अंदाजी करते, आई जिसका कुरा निकल आता उसको सफर में साथ रखते। इस्लाम ने हुक्म दे दिया है कि बीवी का ख्याल करो, कैसे, जब भी कहीं जाओ उसके खर्च पानी का ख्याल करके जाओ, 4 महीने 10 दिन से ज्यादा अपने बीवी से दूर ना रहो। जब खामिद बहुत होता है तो 4 महीने 10 दिन ही इज्जत है। सैयदना उमर ने जिहाद पे जाने वालों पे भी पाबंदी लगा दी कि 4 महीने 10 दिन के बाद अपने घर वापस आ, उसको सरपरस्ती चाहिए, बच्चों की तरबियत करनी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, अपनी बीवी खदीजा जब फौत होगी तो बीवी की वजह से उनकी सहेलियों को तोहफे भिजवाया करते, ये मेरी बीवी की सहेली। हैरानगी की बात है कि सईदा आयशा, चूंकि उम्र छोटी थी, बच्चियों के साथ खेलती, अल्लाह के रसूल तशरीफ लाते बच्चियां दौड़ जाती, आप पैगाम भेजते कि आ जाओ सईदा आयशा के पास बैठना है तो बैठ लो और उनके साथ खेल लो, आप मौका देते। किस कदर इस्लाम ने औरत को अजमत से नवाजा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ही बात पेश करके मैं चाहूंगा कि फैसला हो जाए
इस्लाम से बढ़ के कोई दीन है ही नहीं। आज ये नहीं होता, अल्लाह के रसूल की बीवी मैमूना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने ऊँट पे चढ़ना था, सवारी करनी थी, सीढ़ी नहीं है, कोई जगह नहीं है, सैयदुल मुरसलीन ज़मीन पे बैठे, अपना घुटना पेश किया कि यहाँ कदम रखो और फिर ऊँट पे बैठ जाओ। इससे बड़ी भी को अजमत है जो इस्लाम से पेश की। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालिही वसल्लम ने सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और दीगर मोमिनों की माओ के साथ किस कदर जो है अच्छा सलूक किया। मा रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खादिमन वला मरअतन, पूरी जिंदगी किसी बीवी को मारा नहीं। ये इस्लाम की तालीमात है। इसको आज औरत भूल जाती है और कहती है नहीं, मैंने मर्दों की शाना बशाना चलना है, मर्द भी मार खाते हैं, मुझे भी मार चाहिए। इसको इज्जत, इसको मलिका अल्लाह ने बना दिया है। ये मलिका है अगर अपने घर में है और दीन के साथ जिंदगी गुजार रही है। ये मलिका से हमेशा जब नीचे आती है तो फिर हकीरा व महकूरा बनती है। ये पाँव के ठोकरों के साथ जो है धकेली जाती है। जब ये इस्लाम की चादर को पसंद नहीं करती तो फिर इसकी कोई इज्जत नहीं है जो इस्लाम से पहले नहीं थी। लोग ऐसा ही सलूक करते। औरत की तीसरी हैसियत बेटी की अल्लाह हज़रत जलाल ने बयान कर दी। यानी आप हैरान होंगे कि जब आयत नाजिल हुई है लोग औरतों से बच्चियों से नफरत करते थे, तो अल्लाह ताला ने जब आयत नाजिल की तो क्या फरमाया, यहबु लिमन यशाउ इनासन व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर। बच्चों का तज़किरा बाद में किया, पहले बच्चियों का तज़किरा कर। ये तो किसी हकीक़त समझते हो। ला तुकरिहु अल-बनात फ़इन्नहुन्न अल-मूनिसात अल-ग़ालियात। बच्चियों को कभी भी बुरा ना समझा करो, हकीर ना जानो, ये बहुत महंगी होती हैं और वालिदैन का बड़ा ख्याल करें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसको अल्लाह रब्बुल जलाल तीन बेटियां दे दे फिर वो उन्हें इस अंदाज से उनकी तरबियत करे, फसबर अलैहिन व अतअमहुन व सकाहुन वो कैसा हुन्ने जीदती, खिलाता है, पिलाता है, पहनाता है, तरबियत करता है, वरब्बाहुन। क़यामत का दिन होगा ये बेटियां अपने माँ बाप को जहन्नम में जाने ही नहीं देंगी बल्कि दीवार बना के खड़ी हो जाएंगी। अल्लाह फरमाएंगे तुम चले जाओ जन्नत में, कहेंगी नहीं, हत्ता यदखुल अबवाना, जब तक हमारे वालिदैन नहीं जाएंगे हमने भी नहीं जाना। अल्लाह फरमाएंगे जाओ उनको भी जन्नत साथ ले जाओ। ये इस्लाम में असलियत है। बेटी की हसीयत के साथ साथ कोई सोच सकता है कि हूँ सैयदुल मुरसलीन, बेटी फातिमा आए तो उठ के खड़े हो जाए, आगे बढ़ के हाथ पकड़ के हाथ को बोसा देते और अपनी चादर बिछा के बिठाते। ये इज्जत आज इस्लाम के सिवा कौन सा दीन दे सकता है। ऐसे वाकयात भी हैं। एक शेर किस्सा बयान कर रहे थे, जब वो अपने मुल्क में गए तो पता चला कि बेटी रोती हुई रात निकल रही है। क्या हुआ, बाप का घर है और बाप कहता है अगर 30 फरंग आपके पास हैं तो मेरे साथ यहाँ रात गुजार लो, मगर न जाओ जाके किराए पे मकान ले लो, मेरे पास रहने की तेरे लिए इजाजत है। जिल्लत और रसवाई इस्लाम को छोड़ने से मिलती है। इस्लाम से बड़ी इज्जत अल्लाह ताला ने कहीं रखी ही नहीं और ना ही अल्लाह रब्बुल जलाल ने औरत के लिए को और इज्जत इस्लाम के सिवा पेश। अगर यही औरत माँ की हैसियत और बीवी की हैसियत और बेटी की हैसियत की बजाय बहन की हैसियत हो तो अल्लाह के रसूल का फरमान है, मन काना लहु सलासु बनातिन औ सलासु अखावात, जिसकी तीन बहनें या बेटियां हों, फअहसन सुहबतहुन, उनका ख्याल करता है, वत्तकल्लाह फीहिन,
और उनके मामले में उनकी जरूरियात में अल्लाह से डरता है। लफ्ज क्या है, फलहुल जन्ना, खुश हो जाए। सही तरगीब की रिवायत है, अल्लाह ने उसके लिए जन्नत लिख दी। ये इस्लाम की असमत है। और अगर औरत बहसीयत सास आ जाए कि वो बीवी की वालिदा है, कुछ लोग इस पे भी बातें करते हैं, फरमाया हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम व उम्महातु निसाइकुम, जिसका तुम्हारी सगी मां की हुर्मत है उससे निकाह जायज नहीं, तुम अपनी सास से भी निकाह नहीं कर सकते, वो भी उतनी ही मुअज्जज और मोहतरमा है। ये रिश्ते कुरान में बयान कर दिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर औरत नवासी है तो उसकी भी शान देखिए, हूँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पूरी कायनात के सरताज और सईदा उमामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को उठाया हुआ है, सईद उमर से नमाज पढ़ रहे हैं और नवासी को उठा के पढ़ रहे हैं। आप सोचिए इससे बड़ी अजमत क्या हो सकती है। और अगर दुनिया वाले तो सौकन या सौकन कह देते हैं, किसी ने दो शादियां करवा ली हैं, ये सुन्नत है जो शराइत पूरी करे, तो उसकी भी हैसियत कितनी इस्लाम में रखी है। किस्मत अपनी अपनी लेनी है। और याद रखे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, من كانت له امرأتان فمال الى احداهما جاء يوم القيامة وشفقه مائل, परेशान नहीं होना, ये अल्लाह जलाल का दीन है, इसे खुशी से कबूल करे। अगर उसने जुल्म किया, एक ही औरत की तरफ बाइट रहा, दूसरी का ख्याल न किया, तो कयामत को वो शख्स आएगा आधा फालिज जदा होगा। ये औरत की अहमियत नहीं, उसने इसके साथ जुल्म क्यों किया। अगर औरत खाला है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माँ जिंदा है, कहा माँ तो जिंदा नहीं। फरमाया ये बताओ खाला जिंदा है, कहा खाला जिंदा है। फरमाया खाला तो भी मंजिलतिल उम, तो जाओ उसकी खिदमत कर लो, खाला भी माँ ही होती है। इतना बड़ा रिश्ता बना दिया। औरत बहसीयत है, अगर वो पुप्पू है, फरमाया एक पुप्पू और उसकी भतीजी को एक घर में नहीं रखा जा सकता, यानी दोनों के साथ एक मर्द जो है वो शादी ना करे, वो भी माँ जैसी है, माँ और बेटी एक घर में नहीं रह सकते। ये मुअज्जज रिश्ते अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी हैसियत बयान की। औरत अगर बतौर इस हैसियत से है कि वो बीवी की बहन है, आज लोग उसके बारे में भी तरह तरह की बातें करते हैं। जरा हदीस को तो खोल के देखिए, अल्लाह के रसूल घर में तशरीफ फरमाए, सईदा खदीजा फौत हो चुकी हैं, तो अचानक से एक औरत आई, का सलाम अलैकुम, अल्लाह के रसूल के खड़े हो गए, कहते हैं अल्लाहुम्मा हाला हाला तशरीफ लाई है। ये सईदा खदीजा की बहन थी, अपनी बीवी की बहन का भी एहतराम अल्लाह के रसूल ने सिखा दिया। अगर ये औरत बेवा हो जाए तो इसकी हैसियत को देखिए कुरान और हदीस ने कैसे पेश कर दिया। फरमाया अस्साई अलल औमरति वल मिस्कीन कल मुजाहिद फी सबीलिल्लाह वकल काइम अल्लजी ला यफ्तुर वकस साइम अल्लजी ला यफ्तिर, किसी बेवा औरत की मदद करोगे, है तो औरत ना, बैठे अपने घर में होगे, तुम्हारा नाम मुजाहिदों की लिस्ट में लिखा जाएगा। और बुखारी मुस्लिम की रिवायत ये है, तुम्हारा अजर उतना होगा जितना पूरी जिंदगी किसी ने रोजा रखा, इफ्तार ही नहीं किया, सारी जिंदगी तहज्जुद पढ़ी, कभी नागा ही नहीं। बेवा औरत, एक ही चीज रह जाती है, औरत अगर लौंडी बन जाए आजाद नहीं है, तो इस्लाम ने उसकी भी हैसियत को कमाल ही पेश किया। फरमाया जिसके पास लौंडी है, अगर वो उसकी तरबियत कर दे और उसके साथ फिर आजाद करके शादी कर ले, बाकी लोगों का एक अजर है, इसका दुगना है। وَعَلَّمَهُنَّ وَأَحْسَنَ تَعْلِيمًا وَعَلَّمَهَا وَأَحْسَنَ تَعْلِيمًا وَأَدَّبَهَا وَأَحْسَنَ تَأْدِيبًا
अदब सिखाता है, तालीम देता है, आजाद करके शादी करता है, दुगना आ जाता है। तो ये अजमतें, ये रिफातें, ये बुलंदियां, ये औरत को इस्लाम ने दी, कोई गोशा ही नहीं छोड़ा अल्लाह ताला ने दीन के अंदर कि जहां औरत को अजमतों से नहीं नवाजा। इतनी अजमतों के बाद फिर इन औरतों की भी तो कोई जिम्मेदारी है। क्या जिम्मेदारी है इनकी? सबसे पहली जिम्मेदारी जो है, खादिमा लिदीन अलहनीफ, ये अपनी जिंदगी जो है वो दीन के लिए वक्फ कर दें, जीन दीन के लिए टुकड़े इसके हो जाए, इसको परवाह नहीं होनी चाहिए, दीन पे आंच नहीं आने देने चाहिए। उम्मे शुरैक कौन थी? अकेली औरत। उम्मे शुरैक अकेली औरत, पूरा खानदान काफिर है, एक एक घर जाके वो दावत दे रही है, अल्लाह के रसूल की बात सुनो, कुरान की बात सुनो। आज औरत अपने बच्चों को भी नहीं कहती कि नमाज पढ़ो, खामिद को भी नहीं कहती, बेटियों को भी वक्त पर नहीं उठाती। उम्मे शुरैक पूरे खानदान के घरों में जाती। आप ये सुन के मरते हैरत में चले जाएंगे, उसके हाथ बांध दिए गए, उसकी टांगे बांध दी गई, धूप में खड़ा कर दिया गया और खाना बंद हो गया, पानी बंद हो गया। और उम्मे शुरैक कहती हैं कि मैं जब ऊपर को देखती आसमान को तो धुआं नजर आता भूख की वजह से, तो मैंने एक ही बात कही, अल्लाह तेरे दीन की ये सजा है, अभी मैंने इतनी बात की तो अल्लाह हज़रत जलाल की तरफ से सफेद रस्से में बंधा हुआ पानी का डोर नीचे आया, मशकीजे पानी के बंधे हुए मेरे पास पड़े थे, लेकिन मैं पी नहीं सकती थी, मैं वहां जा नहीं सकती थी, ये सिर्फ अजाब देने के लिए ऐसे किया कि पानी नजर भी आए और पी ना सके। जो ही वो डोर नीचे आया, मुझे नहीं पता मेरे हाथ कैसे खुले, मैंने पानी पिया भी, अपने सर पे भी बहाया, उन्हें कहा ओए इन्होंने हमारा पानी जाया कर दिया, आके देखा तो मिश्कीजे बंद थे, इस वजह से वो मुसलमान हो। खादिमतुल्लिदीन, इतनी अजमतों का ये तो बनता है ना कि फिर वो माँ बने, औरत ही ना बने। औरत तो काफिर भी हो सकती है, लेकिन माँ इसको ही कहते हैं कि कुछ भी हो जाए, मैंने अपनी एक एक औलाद को जन्नतुल फिरदौस में लेके जाना है। तीन बेटे थे, सैयदा खंसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के तीनों ही शहीद हो गए। उन्होंने आगे पहला सवाल ही ये किया, अल्लाह के रसूल तो ठीक है ना? कहा ये तो क्या कह रही हो, खामिद भी शहीद हो गया, बेटे भी शहीद हो गए। कहती है कुल्लु मुसीबतिन बादहु जललु, अगर अल्लाह के रसूल ठीक है ना तो फिर मुझे किसी की कोई परवाह नहीं। खादिमत कहती दीन की खिदमत के लिए अपने आप को पेश करे, जो वक्त पे नमाज नहीं पढ़ सकती वो क्या खिदमत करेगी, जो अपने बच्चों को उठा नहीं सकती नमाज के लिए वो क्या खिदमत दीन की करेगी, जो अपने घर में रहते अपनी वालिदा की या अपने खामिद की वालिदा की खिदमत नहीं कर सकती वो दीन का क्या करेगी, उसको क्या पता दीन क्या होता है। माँ देखनी है तो देखो इमाम बुखारी की, बाप तो था ही नहीं, किसने ये सारी तरबियत की? माँ ने खिदमत, माँ ने तरबियत की। माँ देखनी है तो इमाम शाफई की देखो, बाप तो फौत हो गया था, यतीम हो गए, ये सारी तरबियत माँ ने दी है, इमाम शाफई बने। माँ देखनी है तो इमाम इब्ने अब्दुल बर और अबू मोहम्मद की माँ को देखिए, बाप तो फौत हो गया था। ये बहुत बड़ा चकमा और धोखा है, लोग कहते हैं कि बाप चला गया बच्चों का क्या बनेगा, पूरी तारीख यतीमों ने बनाई है और माओ ने बनाई है, मर्द नहीं थे। वो बच्चा जिसने मुद्दत के बाद इब्राहिम को देखा, वो कैसी तरबियत थी हाजिर अलैहिस्सलाम की कि बाप कहते हैं मैं तेरी गर्दन काट दूं, कहते हैं अब्बाजान फौरन काटे, आप मुझे सबर करने वालों में से पाएंगे। ये तरबियत किसने दी है? ये माँ ने तरबियत।
आज इब्ने हजर अस्कलानी का नाम दुनिया में याद किया जाता है कि सही बुखारी की शरह लिखी है। बाप तो बहुत हो गया था, यतीम थे, किसने तरबियत की? ये माँ ने तरबियत की। किस तरह दीन पे लगाया? इमाम मालिक को देखिए, इमाम शाफी को देखिए, तहज्जुद के वक्त तैयार करके पगड़ी बांध देती और वो छूट छूट जाते इमाम शाफी। माँ कहती बेटा रुक जाओ, बेटा अजान हो जाए सुबह की फिर मस्जिद जाना। इसका मतलब तैयार कब करती थी वो? आज इमाम शाफी की माँ की बात आ जाए, ये कितने साल, 6 साल बच्चा, आज 60 साल और 36 साल जवान भी अजान से पहले नहीं उठता, कैसे है? कहती है बस जी थका हुआ है। क्या मतलब थका हुआ है? नमाज पे सौदेबाजी किया। शेख सवाल बता रहे थे कि माँ ने आगे कहा मेरे तो बच्चे बात नहीं मानते। शेख ने कहा अल्लाह की कसम दे के एक सवाल करता हूँ मैं, जवाब दे दो, अगर तेरे बेटे के कमरे में आग लग जाए एसी को क्या करोगी? कहा मैं घसीट के निकालूंगी कहीं आग न लग जाए। दुनिया की आग लगाने से तुम घसीट के निकालोगी तो तुम जहन्नम की आग से बचाने के लिए क्यों नहीं खींच के रस्ते पे जाते? जिसका ईमान जो है वो बिस्तर से निकाल के मस्जिद में ले जाता, उसका ईमान पुरसरात क्रॉस कैसे कर पाए? पहली जिम्मेदारी ये है कि वो दीन की खादिमा बने और पूरे घर में माहौल बनाए जो उम्मे शुएब ने बनाया था। हर वक्त तड़प ये हो अच्छी बात, मेरी वजह से दीन की इज्जत बने, मैं दीन के लिए कैसे जो है वो अपने सलाहियतें पेश कर सकती हूँ, अपना माल दे सकती हूँ, अपना मशवरा दे सकती हूँ, दुआ कर सकती हूँ, किसी की मददगार बन सकती हूँ। सहाबियात की शान ये थी। सैयदा सौदा अल्लाह के रसूल की बीवी, इनको बड़ा फन था खुशबू बनाने का, ये बनाती रहती। औरतें पूछती थी आपको क्या जरूरत है, जो ही वो खुशबू बनाती उसकी कीमत आती वो सारा सदका कर देती। कहती वैसे तो नहीं मैं कोई बड़ा काम कर सकती, लेकिन जो बड़े काम होने वाले हैं उनकी मददगार तो बन सकती। दूसरी जिम्मेदारी ये है कि औरत को जो अल्लाह ने इज्जत दी है उस इज्जत की हिफाजत करे। याद करे ना अगर वो माहौल, आज अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे किसी को देखने को मिले कि पाए हकारत से क्या टुकड़े करके जमीन में दबा दिया जाए, औरत को क्या बने? ये इज्जत, ये पर्दा, ये इज्जत, ये इफ्फत, इसकी हिफाजत अल्लाह और उसके रसूल ने सिखाई है, इसलिए उसे ये बात कभी नहीं भूलनी चाहिए कि मेरी इज्जत सबसे ज्यादा इस बात में है कि अल्लाह ने कैसे फरमाया है उसके रसूल ने। तो दुनिया के औबाश लोग तो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, पर्दे दिल के होते हैं, अगर दिल का पर्दा होता तो सहाबियात को क्यों नहीं समझ आया, मोमिनों की माओं को क्यों नहीं समझ आया? अगर उनको समझ आया है कि अल्लाह का हुक्म है, रात को पर्दे की आयत उतरी है पूरे मदीने में रोशनी होगी, ये पूछने वाला पूछता है क्या हुआ आज मदीना बड़ा रोशन है, कहते हैं तुम्हें पता नहीं सूरतुल नूर नाजिल होगी और सूरतुल नूर का मतलब है रोशनी, आयत सुनी और रात को ही अपने कमर पट्टे उतारे औरतों ने और आधे चीर के पहले निकाब करके चेक किया कि सुबह नमाज पढ़ने जानी है बगैर पर्दे के नहीं जाने, और ऐसा ही हुआ। दीन की जिस तरह वो खादिमा है वो अपनी इज्जत और ईमान और अपनी इफ्फत और इस्मत की मुहाफिजा होती है। और तीसरी उसकी जिम्मेदारी, उसकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी अल्लाह ताला की इबादत के बाद है कि वो घर के माहौल को खूबसूरत बनाए। ये क्या दुनिया का माहौल है, खामिद धक्के खाता फेरे और ये कहे कि मैं तो बड़ी पढ़ी लिखी हूँ, दुनिया जहान की उजड़ और जाहिल है कि इसका खामिद जो है वो दीन, नमाज पढ़ने वाला है, रोजा रखने वाला है, दीन का काम करने वाला है, और उसको दो टुकड़े खाने के लिए बाजार जाना पड़े इसकी पढ़ाई की कोई कीमत नहीं, उसको अपनी जिम्मेदारी का एहसास नहीं। बच्चों की तरबियत, खामिद की जिम्मेदारियों को पूरा करना, ये कोई मामूली बात नहीं है। सहाबियात इकट्ठी हो गई, अल्लाह के रसूल से कहने लगी
अल्लाह के रसूल ने एक बात तो बताई है, फरमाइए कौन सी बात है। कहा कि सहाबा किराम जिहाद भी करते हैं, सदका भी करते हैं, उम्रे भी करते हैं, हज भी करते हैं, हम घर बैठे हैं, हमसे तो कोई काम होता नहीं, तो ये तो सारे दर्जे रह गए। आपने सवाल क्या किया, खाना पकाती हो? हुस्न तदाउल, खामिद की जिम्मेदारियों को अच्छे तरीके से पूरा करना, यादी उजाली का कुल, तुम खाना भी बनाती हो, उसकी जरूरियात को पूरा करती हो, उसका लिबास है, ये तुम घर बैठ ही करती हो, अगर तुम्हें जिहाद हज उम्रे और सदके के मिलता है, ये सारे अमाल और सबके बराबर हैं। और सहाबिया ये कहती खुश होती वापस चलेगी, और क्या चाहिए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन ये बताता है, उसकी तीसरी जिम्मेदारी है कि जिस तरीके से भी अपनी औलाद की, अपने खामिन के माल की और बच्चों की तरबियत की उसको फिक्र हो, ये मिसाली औरत है, और ये उसकी तीसरी जिम्मेदारी है। अल्लाह के रसूल ने ये तारीफ की कि नेमा बेहतरीन औरतें कुरैश की औरतें हैं, उनके अंदर दो सलाहियतें हैं, खामिद का बहुत ख्याल करती है और बच्चों से टूट के मोहब्बत करती है, उनकी अच्छी तरबियत यानी आप सोचिए, औरत अल्लाह की सुई के पास आई, फरमाया शादीशुदा हो, कहती हैं शादीशुदा हो, खिदमत कैसे करती है, कहती है मैं आलू इल्ला मैं आजिज दुआ हूँ, जब तक मैं आजिज ना आ जाऊँ मैंने जिंदगी में कभी कमी नहीं की। आपने फरमाया इन्नमा हुवा जन्नतुकी व नारुकी, खामिद की खिदमत का ख्याल कर लेना, वो तेरी जन्नत भी है जहन्नम भी है, खिदमत कर लोगी तो जन्नत, अगर उसकी खिदमत में कमी आई तो कहीं दूसरी तरफ ना चली जाए। चौथी जिम्मेदारी ये है कि जिस तरह खामिद को जिम्मेदारी कमाई की है कि उसने माल खर्च करना है, उस माल के सही तसर्रुफ में और सही तसर्रुफ के साथ साथ माहौल को साजगार रखना, हिकमत से जवाब देना, ये उसकी जिम्मेदारी है। घर बर्बाद होते ही उस वक्त हैं जब लंबी जुबान वाली औरत हो जाए, जो इतनी अजीम औरत है, जब इसके अंदर अकड़ आ जाए, जब ये ईगो का शिकार हो जाए, वो घर कभी जिंदा नहीं रहते, वो इस कदर जो है इबरत बन जाते हैं कि लोग उनके किस्से कहानियां बतौर इबरत पेश करते हैं। मैं चौधरी की बेटी हूँ, मैं फलां की बेटी हूँ, कोई इनकार नहीं है तुम किसकी बेटी हो, लेकिन मोहम्मद मुस्तफ़ा की बेटी से बड़ी नहीं हो तुम। वो घर में झाड़ू भी देती थी, वो खाना भी पकाती थी, और वो चक्की भी पीसती थी, वो मिश्कीज़ा भर के पानी भी लाती थी, उसके हाथों पे भी निशान बन गए थे, उसकी कब्र पे भी निशान थे, कपड़े भी गर्दलूद हो जाते। दुनिया जहान की बेटियों को सईदा फातिमा की इज्जत पे कुर्बान किया जा सकता है, वो जन्नत की शहजादी ये काम करती थी, तुम तो क्या हो और किसकी बेटी हो ये कहती हो कि मैं कैसे ये काम करूँ, मैं तो फलां की हूँ, मैं तो सोने के नवाले से पली हूँ, तुम तो हीरे के नवाले से भी पली हो, तो तुम सईदा फातिमा के पाँव जैसी नहीं हो, और तुम दीन को बदलना चाहती हो, तुम्हें अल्लाह के रसूल की बेटी से सबक लेना होगा। अल्लाह के रसूल की बेटी से बढ़ के कौन हो सकती है, ये सारा कुछ करती थी। आप सोच सकते हैं कि इतनी बड़ी अल्लाह ताला ने शान दी, सय्यदतु निसाई अहलिल जन्ना, वो जन्नत में औरतों की शहजादी होगी, सरदार होगी, और घर में झाड़ू लगा दी, ये कोई आयत है? अल्लाह के रसूल ने फरमाया था एक जगह से, अगर खामिन कह दे यहाँ से पहाड़ को खाड़ो, यहाँ आके रख दो, इतना भी कर लो, तो फिर भी बीवी खामिन का हक अदा नहीं कर सकती। पांचवी और आखिरी बात करके मैं बात को खत्म करता हूं। जो औरत जिंदगी में सब्र नहीं करती, टॉलरेट नहीं करती, और उसके अंदर ये शऊर नहीं है कि मैंने इस्लामी घरों को मिसाली घर बनाना है, उस वक्त तक वो अपनी जिम्मेदारी से ओहदा बला नहीं हो सकती। अकेली औरत थी उनमें सुलह, वो क्या कमाल की औरत थी,
मैं चाहूंगा कि मेरी बेटियों को अल्लाह तौफीक दे और बहनों को, एक मरतबा सईदा उम्मे सलमा, उम्मे सुलैम, सईदा खदीजा, सईदा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुन, उम्मे दरदा, इन पांच की जिंदगी एक मरतबा जरूर पढ़े, इनके 14 तरक रोशन हो जाएंगे कि औरतें काम कैसा करें। अकेली औरत, एक ही बेटा बीमार है, खामिद घर में नहीं है, फौत हो गया, आपके इलम में है, तजुर्बा भी नहीं होता, जब पहला बेटा हो सबर है तो कैसा बेटा। बेटा फौत हो गया, ना चीखती चिल्लाती नजर आई है, ना किसी को बुलाया है, सिर्फ क्या किया है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, गस्सलतहु व हन्नतहु व कफ्फनतहु व हन्नतहु, अकेली जान ने गुसल दिया, अकेली जान ने कफन पहनाया, अकेली जान ने खुशबू लगाई और आराम से लिटा दिया। खामिद के इंतजार है, जब वो आएगा तो बात होगी। शाम को खामिद आया, उसने पहला सवाल किया, कैफ इब्नी, बेटा कैसा है, चूंकि वो बाहर से आया था, परेशान नहीं किया, क्या कहती है, अहदा ना कान, पहले से सुकून में है, क्योंकि अल्लाह के पास चला गया, बच्चे का तो गुनाह नहीं होता, सुकून में ही है। उसी तरह खाना लेके आई, खाना खिलाया, कोई बात नहीं की, अभी हिकमत देखिए, बसीरत देखिए, सबर की पहाड़ देखिए, सुम्मा तजम्मलत लहु कमा तजम्मलत लहु मिन क़ब्ल, और फिर उसी तरह अपने आप को तैयार किया और खामिद के पास आई, और कुछ वक्त के बाद एक सवाल करती, कैसी बसीरत थी उस औरत, कहते क्या ख्याल है, लो अन्न कौमन इस्तआरु शैअन, किसी कौम ने कोई उधार चीज ली हो वापस करनी चाहिए कि नहीं, अलहुम यमनाउ, कहते उधार जिसने लिया वापस तो करना चाहिए, अलहुम यमनाउ, क्या उनको कहना चाहिए कि जाओ नहीं देते उधार वापस, कहते बड़ी बुरी बात है, बेसमा खालू, जिसने कर्ज लिया है उसके एहसान मंद होना चाहिए, उसको दुआ देनी चाहिए कि ये मुसीबत ने मेरे काम आया है, तो क्या कहती है, हर्द इब्नक, बेटा अल्लाह ने उधार दिया था वापस दे दिया। ये औरतें कभी अपना घर जो है वो नहीं तोड़ सकती, ये सबर और टॉलरेंस, ये जो है टॉलरेट करना, ये टॉलरेंस जब आ जाता है तो फिर मिसाली औरतें बनती हैं। और खालिद बिन यजीद की शादी रमला बिनत ज़ुबैर से हो गई, और रमला बिनत ज़ुबैर जिसकी तरबियत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने की, और क्या कमाल की तरबियत थी। आपको पता है जब भी कोई मसला होता है बाहर के मसले, ये फिर बीवियों को बर्दाश्त करने पड़ते हैं, अल्लाह के सूफी तो परेशान हुए, तो खदीजा के पास गए ना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, परेशानी उससे शेयर कर दें, अगर वो परेशानी सुनने के लिए तैयार ही नहीं है, वो कहे कि आप अपने ही झगड़े मुझे सुनाते रहते हैं, तुझे सुकून का मस्तर अल्लाह ने करार दिया है, तुझसे शेयरिंग नहीं होगी तो किससे होगी, अगर वो इसको बर्दाश्त नहीं करेगी, उल्टा झगड़ा करेगी, ये औरत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन की रोशनी में दुनिया में भी ठोकरे खाएंगे और मलूम बन जाएंगे। होता ये है कि जब भी कोई मसला हो, खामिद बीवी से बात करता है और बीवी खामिद से करती है, शराय सदर से बीवी की बात सुने, अल्लाह की सुने, बड़ी तवज्जो से उसकी बातें सुनी, सही राय शकी, 9 औरतों का किस्सा सुनाया, उम्मे ज़ुरा का किस्सा सुनाया, आपने सभी से सुनी, ये नहीं कहा मेरे कान ना खाओ जान छोड़ो तुम्हारे तो किसी ही खतर नहीं होते, नहीं, दोनों तरफ से अल्लाह के सुने सबक दिया, और अल्लाह के रसूल ने ही सारी बात बताई है सईदा खदीजा को, तभी तो वर्क़ा बिन नौफल के पास लेके गए। हुआ ये कि खालिद बिन यजीद कहीं बाहर से आए, गुस्से में जाके कह गुस्सा करने लग गए, तो जब कोई मसला हुआ तो वो खामोशी से बैठी, उनको और गुस्सा चढ़ गया, कहते इसलिए खामोश हो कि मैं को गलत कह रहा हूँ, या इसलिए खामोश हो कि भाइयों को मेरी शिकायत करोगी, औरतों का ये भी एक खन्नास होता है कि जब कोई बात हुई ना तो मैं भाइयों को बताऊंगी, सबसे बेवकूफ़ औरत वो है जो अपने वालिदैन की बातें जो हैं
वो इस अंदाज से खामिन को पेश करती है कि उन्हें जलील कर दे, ये अपने खामिन की बातें अपने भाई और वालदैन तक पहुँचाती है। सबसे बड़ी जो घर को बर्बाद करने वाली औरत होती है वो यही होती है। और सैयदना सुलेमान ने यही कहा था, अल-मुमिना तदनी बैतहा वल-मुनाफिका तहदी बैतहा, मोमिना हमेशा घर जोड़ने पर ही गौर करती है और मुनाफिका घर तोड़ने पर ही जोर लगाती है। वो फिर बैठी रही, जवाब से नहीं है। रमला बिन्त ज़ुबैर ने तीन जवाब दिए। सबसे पहला जवाब मुस्करा दे ताकि ये कूल डाउन हो जाए कि मुझे तो कोई गुस्सा है ही नहीं। आप सोच सकते हैं कि इंसान इतने प्रेशर में बैठा हो और आगे से कोई मुस्करा दे कि मुझे तो परवाह नहीं, उसका क्या बनेगा। दूसरा जवाब, लहाजा वाला जाक, ना मैं इसलिए खामोश हूँ कि आपको गलत कह रहे हैं, ना इसलिए खामोश हूँ कि मैं भाइयों को शिकायत करूंगी, मैं अपने सर के ताज की शिकायत क्यों करूँ। तीसरा जवाब, इन्नमा नहनु रयाहीन लिश्शमी वद्दम मा लना वलिद्दुखूल बैन अर-रिजाल, अल्लाह ने औरतों की जिम्मेदारी वो लगाई है जो फूलों की जिम्मेदारी है। फूलों से घर में खुशबू आती है और साजगार होता है, हमारा क्या काम है मर्दों की बातों में इन्वॉल्व होना। ये वो हिकमत और बसीरत के जवाब थे। 24 साल तक जिंदा रहे, दोबारा उन्होंने कभी अपनी बीवी से गुस्सा नहीं। अल्लाह से दुआ है अल्लाह मोमिना औरतों को भी ऐसी शान दे दे, अल्लाह सुब्हानल्लाह मोमिना औरतों को भी ऐसी आज़मत दे दे जो इस्लाम ने बयान की है और अपनी जिम्मेदारी का एहसास करें और दुश्मनों के फितनों से बचें जो जहन ख़राब करने के लिए तरह तरह की बातें करते हैं, और आम माहौल के लोग जो इस औरत आज़मत वाली को इंतहाई निकम्मा साबित करना चाहते हैं, अल्लाह उनके फितनों से महफूज फरमाए। और जितनी बेटियां और बहनें ये बातें सुन रही हैं, अल्लाह उनकी हिफाजत फरमाए, उनको अपना तकर्रुब नसीब फरमाए और कल क़यामत के दिन उम्मातुल मोमिनीन की सब में खड़ा फरमाए। और अल्लाह जिनकी वालिदा जिंदा हैं, अल्लाह उनकी हिफाजत फरमाए, अल्लाह उनको सेहत दे दे, अल्लाह उनकी आज़मत की हिफाजत फरमा, उनकी दुआओं के मुस्तहिक बना। और जो दुनिया से जा चुकी हैं, अल्लाह करोड़ हर रहमतों से नवाज। जिनके वालिदैन दुनिया से जा चुके, अल्लाह उनको करवट करवट सुकून नसीब फरमा और जन्नतुल फिरदौस में सबको जमा फरमा। वा आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह।